अमेरिका में बह रही थी तेज हवा, जमकर हो रही थी बारिश। राष्ट्रगान के सम्मान में भीगते रहे पीएम मोदी। पीएम नरेंद्र मोदी की अमेरिकी यात्रा, वाशिंगटन में हवाई अड्डे पर तेज हवा और बारिश। राष्ट्रगान के सम्मान में पानी में भीगते रहे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज अपने अमेरिकी राजकीय यात्रा के दौरान न्यूयॉर्क से वाशिंगटन पहुंचे, जहां उनका राजकीय सम्मान के साथ स्वागत किया गया। प्रधानमंत्री मोदी जैसे ही एयरपोर्ट पर उतरे कि मूसलाधार बारिश होने लगी। उन्होंने बारिश के रुकने का इंतजार नहीं किया और तय कार्यक्रम के मुताबिक आगे बढ़े। पीएम मोदी के सम्मान में उनका भव्य स्वागत किया गया। इस दौरान दोनों देशों के राष्ट्रगान भी बजाए गए। राष्ट्रगान के सम्मान में पीएम मोदी सावधान की मुद्रा में खड़े रहे। इस दौरान बारिश भी होती रही। इस पूरे घटनाक्रम का वीडियो भाजपा ने अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल पर शेयर किया है। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब वाशिंगटन डीसी पहुंचे तो उन्होंने कहा कि भारतीय समुदाय की गर्मजोशी और इंद्र देवता की कृपा से यह दौरा और विशेष हो गया है। पीएम मोदी का व्हाइट हाउस में जोरदार स्वागत किया गया। बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 9 साल में छठी बार अमेरिका के दौरे पर हैं, लेकिन इस बार ये दौरा इसलिए बेहद खास है क्योंकि वो स्टेट विजिट पर हैं। स्टेट विजिट यानी कि जिसका न्योता अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन की तरफ से आया है। देश दुनिया की सभी खबरें देखने के लिए जुड़े रहिए आचरण न्यूज से। आचरण न्यूज, हर कदम आपके साथ।